हेलो दोस्तों, मैं सावित्री कुरिल आप सबको हमारा नमस्कार। आशा करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, भगवान की कृपा से अच्छे होंगे सब लोग। मैं 1 महीना से बीमार थी, खांसी आ रही थी, तो एक दिन मैंने थोड़ी सी दवा बनाई थी अपने लिए। बाहर की दवा, डॉक्टर की दवा कर करके परेशान हो गई, कुछ फ़ायदा नहीं हुआ, तो घर पे बनाई। तो मैं सोची कि आज मैं बनाती हूँ, ख़त्म हो गई वो दवा, तो आज मैं बनाती हूँ, आप सब के लिए भी हो जाएगा। किसी को तकलीफ़ होगी तो अपने घर में बना के खा सकते हैं। ये अदरक है, ये दो अदरक हैं, ये सौंठ है, काली मिरी है, जवाइन है, हींग है, गांव की है, थोड़ी सी डाला, और थोड़ा से सेंधा नमक है, और 1 चम्मच हल्दी है। ये सब पीसूंगी। और देसी गुड़ गांव का रखा है, तो इसी में बनाऊंगी। पहली बार बनाई थी तो मुझे थोड़ा सा आराम मिला, तो मुझे फ़ायदा हुआ है तो आप सबके लिए क्यों ना बनाऊं। और इतनी खांसी आ रही थी, सूखी खांसी थी, और कोई बलगम नहीं निकल रहा था, कुछ नहीं निकल रहा था, और इतनी खांसी आ रही थी कि मैं इतनी कमज़ोर हो गई थी। और इसके लिए मैं फिर से दोबारा बना रही हूँ आप सबके लिए कि मैं तो खाऊंगी ही, आप सब भी थोड़ा से मालूम पड़ेगा तो आप सबके लिए भी हो जाएगा करके। अब घर में बना के आप लोग भी, कुछ तकलीफ़ होती है तो भगवान करे आप सबको, किसी को ना तकलीफ़ हो। देखिए, ये गांव का गुड़ है, इसी गुड़ में बनाऊंगी। कोई कहीं भी हो, कोई भी गुड़ में बना सकते हो आप सब, लेकिन गुड़ में ही बनाना चाहिए, गुड़ गर्म होता है। हमारे पास रखा था, हम आए थे गांव से तो लेके आए थे। अभी इसको धो लेते हैं, वही पानी यही पानी उसमें डाल देंगे गुड़ में। गैस ऑन करते हैं। गुड़, ये गुड़ और ये वही पानी है जो पीसा था, मसाला वही पानी है, ये धो के सिर्फ डाल दिया है।
ज़्यादा पानी नहीं डालते, थोड़ा सा डाल के खाली घुल जाना चाहिए, घुला दे बस। और इसका हम जैसे काढ़ा बनाते हैं ना, काढ़ा नहीं बनाएंगे हम, इसका पेस्ट बनाएंगे। पेस्ट बना के उसी को हम थोड़ा थोड़ा लेके खाएंगे। जैसे हम दवा खाते हैं उसी हिसाब से 3 बार 4 बार, जैसे अपने को चाहे, तबीयत कैसी कैसी नहीं उसी हिसाब से खाना चाहिए, खांसी के हिसाब से। देखिए हल्दी डाल रही है, हल्दी डाल दिया। हल्दी भी गर्म होती है, तो सारी चीज़ें गर्म होती हैं। ये हमने देखो अदरक का भी पेस्ट बना लिया है, पीस लिया है, वो भी डाल देती हूँ। और ये तो जो बताया था सब मसाला वो है। अभी इसको ऐसे घोलूँगी, मिक्स करूँगी, पकाऊँगी थोड़ी देर। कड़वा लगता है लेकिन फ़ायदा होता है। इतनी दवा मैंने करवाया, डॉक्टर से दवा लाई, 6 सीसी तो मैंने लिक्विड की डाला खांसी की, कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। देखिए दोस्तों, अभी ये वैसा है, अभी गरम है, तो ये अभी थोड़ा से गीला है। ये देखो ऐसा, फिर बाद में रख देंगे तो एकदम से गाढ़ा हो जाएगा। खाने का तो 1-1 चम्मच लेके खाने का, 3 बार, सुबह दोपहर शाम। ज़्यादा आती है तो 4 बार भी खा सकते हो, कभी भी खा सकते हो। और आप सबके पास देसी गुड़ नहीं है, कोई भी गुड़ में बना सकते हो आप। ये अभी बराबर आ गया है, देखिए ये अभी एकदम से। अभी बंद करती हूँ गैस, गाढ़ा हो जाएगा। कितना गाढ़ा हो गया है ये देखो, अभी जम जाएगा, ये एकदम ठंडा हो जाएगा तो। ठंडा हो जाएगा तो एकदम से टाइट हो जाएगा। अभी बहुत गर्म है, इसके लिए ये पतला दिख रहा है थोड़ा। ये देखिए दोस्तों, आप भी यही सही बना के बहन भाइयों, आपको भगवान करे तकलीफ़ ना हो, लेकिन हो तो ऐसे ही बना के खाएं पिए और अपना ध्यान रखें। तो फिर आपसे मिलूँगी, तब तक के लिए नमस्कार। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आप सब भी अच्छे से रहें, खुशी खुशी। नमस्कार, थैंक यू।